Welcome back students to your English lecture. Today we are going to do our fourth chapter and the name is The Best Christmas Present in the World and it is written by Michael Morpurgo. So before reading it, there are some instructions regarding the dates which were occurred in the history. So please refer to your books. Okay, our first paragraph starts from here. I spotted it in a junk shop in Bridport, a rolled-up desk. The man said it was early 19th century and oak. I had wanted one, but they were far too expensive. This one was in a bad condition. The roll top in several pieces, one leg clumsily mended, scotch marks all down one side. It was going for very little money. I thought I could restore it. It could be a risk, a challenge, but I had to have it. I paid the man and brought it back to my workroom at the back of my garage. I began work on it on Christmas Eve. तो इसमें जो author है वो कहता है कि मैं जो एक जंक शॉप थी ब्रिट पोर्ट पे, तो मैंने वहां पे एक रोल टॉप डेस्क होता है उसे नोटिस किया, मतलब वो डेस्क जिसके ऊपर रोलिंग सरफेस होता है. और मैंने जब उससे शॉपकीपर से पूछा तो उसने बताया कि ये अर्ली 19th सेंचुरीज का ये डेस्क है और ये ओएक की लकड़ी जो होती है, शाह बलूत की लकड़ी, उससे बना हुआ है. मुझे पहले से ही चाहिए था लेकिन ये बहुत ज्यादा एक्सपेंसिव होता है, लेकिन ये जो जो डेस्क था वो मुझे थोड़ा कम एक्सपेंसिव मिल रहा था, और लेकिन था ये बहुत बैड कंडीशन में. जो उसका ऊपर रोलिंग सरफेस है वो बहुत बुरी तरह से टूटा हुआ था और उसकी एक जो लेग है वो भी रिपेयर करने वाली थी और गंदी तरह से रिपेयर हुई हुई थी और साथ में करने वाली थी, और एक साइड जले हुए के निशान थे उसके. वो मुझे बहुत कम पैसा मिल रहा था तो मैंने सोचा कि मैं इसे रिस्टोर कर लूंगा, मैं इसे वापस रिपेयर कर लूंगा. ये मेरे लिए बहुत बड़ा रिस्क था, एक चैलेंज था, लेकिन मुझे ये करना था. तो मैंने शॉपकीपर को अमाउंट पे की और वो डेस्क अपने जो गैरेज के पीछे मेरा वर्क रूम था वहां पे मैं ले आया और मैंने उस पर काम करना स्टार्ट कर दिया. इसके क्वेश्चंस हैं, वेयर डिड द ऑथर फाइंड द रोल टॉप डेस्क, एंड आंसर इज द ऑथर फाउंड द रोल टॉप डेस्क इन अ जंक शॉप इन ब्रिटपोर्ट, एंड बी इज व्हाट वाज द कंडीशन ऑफ द रोल टॉप डेस्क, एंड आंसर इज द कंडीशन ऑफ द रोल टॉप डेस्क वाज बैड, इट वाज इट्स वन लेग वाज क्लम्सली मेंडेड एंड इट इज इट हैड स्कोर्च मार्क्स ऑन वन साइड. क्वेश्चन नंबर टू का ए पार्ट जो है वो है, व्हाई डिड द ऑथर डिसाइड टू बाय दैट डेस्क, एंड द आंसर इज द ऑथर डिसाइडेड टू बाय दैट डेस्क बिकॉज इट वॉज चीप. B part is write opposite words of the following words from the passage, and A is late and B is cheap and the answer is early and expensive. So first paragraph ka hi next part hai ye. Okay. I removed the roll top completely and pulled out the drawers. The winner had lifted almost everywhere. It looked like water damage to me. But both fire and water had clearly taken their toll on this desk. The last drawer was stuck fast. I tried all I could to ease it out gently. In the end, I used brute force. I struck it sharply with the side of my fist and the drawer flew open to reveal a shallow space underneath a secret door. There was something in there. I reached in and took out a small tin black tin box, cello taped on the top of to the top of it was a piece of lined notepaper and written on it in shaky handwriting, Jim's last letter received January 25th 1915, to be buried with me when the time comes. I knew as I did it that it was wrong of me to open the box, but curiosity got the better of my scruples. It usually does. Inside the box there was an envelope. The address read Mrs. Jim MacPherson, 12 Copper Beaches, Bridport, Dorset. I took out the letter and unfolded it. It was written in pencil and dated at the top December 26, 1914. So इस paragraph के through जो narrator है वो बता रहा है, जो writer जो है वो बता रहा है कि मैंने जो रोल टॉप जो था उस सरफेस का, जो ऊपर का रोलिंग सरफेस था, मैंने उसे कम्प्लीटली रिमूव किया, मैंने उसे पुल किया
सॉरी रिमूव किया, और जो उसके ड्रॉर्स थे उस डेस्क के मैंने उन्हें निकाला। लेकिन जो मुझे लग रहा था कि जो विनर होता है वो लगभग उस डेस्क से उखड़ा हुआ था। विनर होता है एक जो प्लास्टिक टाइप जो एक कवरिंग आती है वुड के ऊपर, उसे विनर कहते हैं, टू मेक इट डेकोरेटिव, उसे डेकोरेटिव बनाने के लिए आती है वो। तो मुझे ये लग रहा था कि कहीं ना कहीं जो विनर है वो लगभग सारी निकल चुकी है, और उसे ये लग रहा था कि इसे वाटर और फायर दोनों ने डैमेज किया, क्योंकि वाटर से तो मुझे ये हो रहा था कि अभी जैसे विनर निकली है तो वो सिर्फ वाटर से निकलती है, और जो जले हुए के निशान से उसे पता चलता है कि आग और वाटर दोनों ने ही इसे गंदी तरह से खराब किया है। जब मैंने लास्ट ड्रॉर को खोलना चाहा तो वो बहुत बुरी तरह से फंसा हुआ था उसके अंदर, और मैंने उस पर बहुत अपनी सारी कोशिश लगा दी उसे ईज करने के लिए, उसे आराम से निकालने के लिए। लेकिन एट द लास्ट मुझे अपनी बहुत ज्यादा फोर्स यूज करनी पड़ी उस लास्ट ड्रॉर पे। मैंने जो उस ड्रॉर की एक साइड है वो मैंने जो उस ड्रॉर की साइड है मैंने उस पे अपनी जो हथेली है उसकी हाथ की एक साइड से मैंने उसे बहुत जोर से स्ट्रक किया, और जो ड्रॉर है वो बाहर निकल के बाहर आ गया। जब मैंने उसके अंदर देखा तो वो बहुत छोटा सा एक ड्रॉर था, और ऐसा लग रहा था कि ये शायद एक कोई सीक्रेट ड्रॉर हो सकता है, क्योंकि ये और ड्रॉर के मुकाबले स्पेस में बहुत छोटा सा था, अंदर की तरफ था। तो मैंने उसमें देखा कि उसके अंदर कुछ था, और जब मैंने अंदर हाथ डाला और मैंने निकाला तो एक स्मॉल जो है टिन मेटल का एक बॉक्स था, ब्लैक कलर का, जिसके ऊपर सेलो टेप लगी हुई थी, और उस पर एक लाइंड नोट पेपर था जिसके ऊपर एक शेकी हैंडराइटिंग से लिखा हुआ था कि ये जिम का लास्ट लेटर है जो मुझे January 25, 1915 को रिसीव हुआ है, और मेरे साथ ही ये या तो जला दिया जाएगा दफना दिया जाएगा। और जो राइटर वो कहता है कि मुझे पता है कि ये कहीं ना कहीं बहुत गलत है कि किसी की सीक्रेट चीज को हम निकाल के उसे पढ़ना, लेकिन मेरी जो अंदर क्यूरियोसिटी थी वो मुझे बहुत ज्यादा ये करने के लिए मजबूर कर रही थी कि मैं इसमें देखूं इसमें है क्या। लेकिन जो बेसिकली हमें यूजुअली ये चीज नहीं करनी चाहिए। तो मैंने बॉक्स के जब खोला तो उसके अंदर एक एनवेलप था, और उस एनवेलप पे एड्रेस था मिसेस जिम मैकपर्सन का, और 12 कोपर बीचेस ब्रेडपोर्ट डोरसेट। तो मैंने उस लेटर को बाहर निकाला और अनफोल्ड किया उसे। वो एक पेंसिल से लिखा हुआ था और उसके ऊपर डेट थी 26 दिसंबर 1914 की। सो इसके क्वेश्चंस हैं, व्हाट हैड डैमेज द डेस्क, एंड आंसर इज फायर एंड वाटर हैड डैमेज द डेस्क। बी पार्ट इज वेयर डिड द ऑथर फाइंड अ स्मॉल ब्लैक टिन बॉक्स, एंड आंसर इज द ऑथर फाउंड द स्मॉल ब्लैक टिन बॉक्स इन द सीक्रेट ड्रॉर ऑफ द रोल टॉप डेस्क। क्वेश्चन नंबर टू, ए पार्ट इज व्हाट वॉज देयर इन साइड द बॉक्स, एंड आंसर इज इन साइड द बॉक्स देर वॉज अ एनवेलप कंटेनिंग अ लेटर। बी पार्ट इज फाइंड द वर्ड फ्रॉम द पैसेज विच मीन्स लेस चीप एंड सॉरी लेस डीप एंड द आंसर इज शेलो। ओके, सो इसके आगे कॉम्प्रिहेंशन चेक्स हैं। वो आप बुक जब आपको अगर प्रोवाइड है तो यू मस्ट डू बाय योरसेल्फ, एंड इफ इट इज नॉट प्रोवाइडेड सून इट विल बी प्रोवाइडेड टू यू, सो यू जस्ट कैरी फॉरवर्ड फ्रॉम देयर। पैराग्राफ सेकंड, अब जो उस लेटर के अंदर क्या लिखा हुआ था वो इस पैराग्राफ में बताया हुआ है। डियरेस्ट कोनी, जो कोनी है वो जिसने लेटर लिखा था उसकी वाइफ है। आई राइट टू यू इन अ मच हैप्पियर फ्रेम ऑफ माइंड बिकॉज समथिंग वंडरफुल हैज जस्ट हैपन्ड दैट आई मस्ट टेल यू अबाउट एट वंस। वी वर ऑल स्टैंडिंग टू इन आर ट्रेंचेस यस्टरडे मॉर्निंग, क्रिसमस मॉर्निंग। इट वॉज क्रिस्प एंड क्वाइट ऑल अबाउट, एज ब्यूटिफुल अ मॉर्निंग एज आई हैव एवर सीन, एज कोल्ड एंड फ्रोस्टी एज अ क्रिसमस मॉर्निंग शुड बी। आई शुड लाइक टू बी एबल टू टेल यू दैट वी बिगिन इट, but the truth I am ashamed to say is that Fritz began it. First someone saw a white flag waving from the trenches opposite, then they were calling out to us from across no man's land, happy Christmas Tommy, happy Christmas. When we had got over the surprise, some of us shouted back, same to you Fritz, same to you. I thought that would be that. इसमें जो लेटर अब बताया जा रहा है कि वो जो एनवेलप निकालने के बाद जो लेटर निकला था शेकी हैंडराइटिंग में लिखा हुआ, सॉरी पेंसिल हैंडराइटिंग से जो लिखा हुआ था, उस लेटर के बारे में बता रहे हैं। सो उस
उस लेटर के अंदर लिखा होता है जो कोनी जो है, या जो कोनी के हस्बैंड थे, जो कैप्टन थे, जिम मार्क पर्सन जो थे, उन्होंने लिखा था कि मैं बहुत ही हैप्पी फ्रेम ऑफ माइंड से, बहुत ही खुश मिजाज माइंड से मैं ये कह रहा हूँ, और मतलब मुझे बताना है कि मेरे साथ बहुत ही कुछ, बहुत ही वंडरफुल, बहुत ही अच्छा कुछ हैपन हुआ मेरे साथ अभी अभी, और मैं वो तुम्हें एक बार में ही सारा बताना चाहता हूँ। हम सब अपने ट्रेंचेस के अंदर खड़े थे कल सुबह। ट्रेंचेस होते हैं डगआउट्स जो बनाए होते हैं, जिसमें आर्मी के जो मैन है वो ग्राउंड के अंदर छुपने के लिए बनाते हैं ताकि वो एनिमी को ना दिखे। तो हम कल सुबह अपने ट्रेंचेस के अंदर खड़े थे, कल सुबह क्रिसमस की मॉर्निंग थी। मतलब बहुत सब कुछ बहुत कोल्ड था, बहुत शांत था, और ऐसी बहुत ही इतनी ब्यूटीफुल सी मॉर्निंग थी जो कि एक मॉर्निंग होनी चाहिए, क्रिसमस मॉर्निंग होनी चाहिए। बहुत ही ठंडी और बहुत ही फ्रॉस्टी फॉगी मॉर्निंग थी जो कि क्रिसमस मॉर्निंग होनी चाहिए। और जब मतलब मैं तुम्हें बताना चाहता हूँ कि हमने कहाँ से कैसे बिगिन किया, लेकिन ट्रुथ ये है कि हमें बिगिन करना चाहिए था, लेकिन ट्रुथ ये है कि आई एम सो अशेम्ड, मैं बहुत ही शर्मिंदा हूँ ये बताते हुए, कि जो फ्रिट्ज है, फ्रिट्ज होते हैं जर्मन आर्मी के जो लोग होते हैं उन्हें फ्रिट्ज कहते हैं। बेसिकली जैसे कि कोई आर्मी के जो लोग होते हैं, जो सोल्जर्स होते हैं, उनका नाम रखा हुआ है, जर्मनी वाले जो होते हैं वो फ्रिट्ज कहते हैं उन्हें, जैसे हम इंडियन सोल्जर्स होते हैं वैसे वो फ्रिट्ज होते हैं। तो जो ऑथर है वो कहता है, सॉरी ऑथर नहीं, जो जिसने लेटर लिखा था कैप्टन जिम मार्क पर्सन, वो कहते हैं कि मुझे बताते हुए बहुत शर्मिंदा फील हो रहा है कि ये सब स्टार्ट फ्रिट्ज लोगों ने, फ्रिट्ज जो हैं जर्मनी ऑफिसर्स जो हैं, सोल्जर्स जो हैं, उन्होंने स्टार्ट किया। मैंने सबसे पहले एक व्हाइट फ्लैग देखा अपोजिट साइड से, अपोजिट जो ट्रेंचेस बने हुए थे वहां से वो वेव हो रहा था, और उसके बाद वहां से एक आवाज आई जो नो मैंस लैंड, मतलब जो बॉर्डर लाइन है उसके पार से, उसके अक्रॉस से मुझे एक आवाज आई कि हैप्पी क्रिसमस टॉमी, हैप्पी क्रिसमस टोनी, सॉरी टॉमी। यहाँ पे जो ब्रिटिश सोल्जर्स होते हैं उनका कॉमन नेम होता है टॉमी, तो जो लेटर लिख रहे हैं जो मार्क पर्सन वो बताते हैं कि हैप्पी क्रिसमस टोमी, हैप्पी क्रिसमस, वो हमें हैप्पी क्रिसमस विश कर रहे थे। और हम जब इस सरप्राइज से ऊपर आए, ऊपर उठे, तो हमने भी वापस उन्हें कहा कि सेम टू यू फ्रेंड, सेम टू यू। तो मुझे लगा कि यही होना चाहिए था, उन्होंने हमें विश किया था तो हमें भी यही करना चाहिए था, और हमने किया भी, वी ऑल डिड। बट देन सडनली वन ऑफ देम वॉज अप देयर इन हिज ग्रे ग्रेट कोट एंड वेविंग अ व्हाइट फ्लैग, डोंट शूट लेड्स, समवन शाउटेड एंड नो वन डेड। देन देयर वॉज अनदर फ्रेंड्स अप ऑन द पैरापेट एंड अनदर, कीप योर हेड्स डाउन आई टोल्ड विद द मैन, इट्स अ ट्रिक बट इट वॉजंट। तो हमने भी वही किया, हमने भी उन्हें विश किया क्रिसमस, और उसके बाद सडनली उनमें से एक जो ग्रे कोट का, एक बड़े से ग्रे कोट का, ग्रेट कोट का जो है आदमी है, वो बाहर आता है अपने ट्रेन से और हमारी तरफ व्हाइट फ्लैग वेव कर रहा था, और उसने कहा कि मुझे शूट मत करना, और यहाँ पे जो लैड्स होते हैं वो यंगस्टर्स होते हैं, तो उन्होंने कहा कि मुझे शूट मत करना, और हम में से उन्हें किसी ने भी शूट नहीं किया। लेकिन उसके बाद एक के बाद एक के बाद जो फ्रेंड्स थे वो आई जा रहे थे अपने अपने ट्रेंचेस से, और तब मैंने अपने सोल्जर्स को कहा कि अपने हेड्स डाउन रखना, और ये कोई ट्रिक, ये कोई साजिश हो सकती है, लेकिन ऐसा कुछ नहीं था। सो इसके क्वेश्चंस, ए इज हु वाज कोनी हु रोट दिस लेटर, कोनी वाज जिम्स वाइफ, जिम रोट द दिस लेटर टू हिज वाइफ कोनी, एंड बी इज हु वर टोमी एंड फ्रिट्स, टोमी आर वाज द कॉमन नेम ऑफ ब्रिटिश सोल्जर्स व्हाइल जर्मन सोल्जर्स वर कॉमनली कॉल्ड फ्रिट्स। क्वेश्चन नंबर टू का ये पार्ट है, हु वेव्ड अ व्हाइट फ्लैग एंड फ्रॉम वेयर। सो इसका आंसर है द जर्मन सोल्जर्स वेव्ड अ व्हाइट फ्लैग फ्रॉम देयर ट्रेंचेस अक्रॉस द नो मैन्स लैंड। एंड बी पार्ट इज फाइंड द वर्ड फ्रॉम द पैसेज विच मीन्स डगआउट्स पेट, डगआउट पेट्स, एंड द आंसर इज ट्रेंचेस। सो सेकेंड पैरा, सॉरी सेकेंड पैराग्राफ का जो है नेक्स्ट, नेक्स्ट पार्ट वो है, ओके
One of the Germans was waving a bottle above his head. It is Christmas Day, Tommy. We have snaps. We have sausage. We meet you. Yes. By this time, there were dozens of them walking towards us across no man's land and not a rifle between them. Little Private Morris was the first up. Come on, boys. What are we waiting for? And then there was no stopping them. I was the officer. I should have stopped them there and then, I suppose. But the truth is that it never even occurred to me I should. All along their line and ours, I could see men walking slowly towards one another. Grey coats, khaki coats meeting in the middle. And I was one of them. I was part of this. In the middle of the war, we were making peace. You cannot imagine, dearest Connie, my feelings as I looked into the eyes of Fritz's officer who approached me, hand outstretched. Hans Wolf, he said, gripping my hand warmly and holding it, I am from Düsseldorf. I play the cello in the orchestra. Happy Christmas. तो जो जिम मार्कफेर्सन है वो कहते हैं कि जब हम उनकी तरफ देख रहे थे, जो जर्मन ऑफिसर्स जो हैं उनकी तरफ जब हम देख रहे थे, तो हमें मैंने देखा कि उनमें से एक जो जर्मन है वो एक बॉटल थी, वाइन की बॉटल थी, स्नैप्स यहाँ पे जो जर्मन ड्रिंक है उसके लिए बताया गया है कि जो ड्रिंक थी उसकी बॉटल थी, और वो अपने हेड से ऊपर उसे वेव कर रहा था, उसे हिला रहा था, हमें दिखा रहा था कि ये क्रिसमस डे है टॉमी, और हमारे पास ड्रिंक्स हैं और हमारे पास मीट है, वो स्पाइसी मीट जो होती है, वो सॉसेज कहते हैं, मीट है, वी मीट यू, हम तुमसे मिले, और वो परमिशन मांगते हैं। बाय दिस टाइम तो क्या हुआ कि उसी टाइम डजन्स ऑफ जो फ्रिट्स ऑफिसर थे वो वॉक कर रहे थे अक्रॉस मैन नो मैंस लैंड, अपने जो बॉर्डर लाइन से अक्रॉस जो है वो उन्हें मतलब बॉर्डर लाइन को क्रॉस करते हुए आ रहे थे हमारी तरफ, और उनके पास कोई भी राइफल नहीं थी, कोई हथियार नहीं था, जिसमें से जो लिटिल जो है प्राइवेट मॉरिस है वो सबसे पहले था। तो उसने कहा कि कम ऑन बॉयज, चलो बॉयज, हम किस चीज़ का इंतज़ार कर रहे हैं, और उन्हें रोकने वाला कोई नहीं था, लेकिन मैं एक ऑफिसर था और मुझे लगा कि मुझे शायद उन्हें स्टॉप करना चाहिए, लेकिन जब मैंने सोचा, और ट्रुथ भी यही था कि ऐसा कुछ कभी अपना हमारे साथ हैपन हुआ नहीं है कि वॉर के बीच में ही हम शांति लाना चाहें, तो मैंने उन्हें स्टॉप नहीं किया। तो उसके बाद क्या हुआ कि जैसे जैसे वो आगे आते गए, हम भी आगे चलते गए, और धीरे धीरे स्लोली स्लोली जो वो लाइन थी उसे अक्रॉस करते गए हम, और एक दूसरे की तरफ बढ़ते गए। ग्रे कोट्स और खाकी कोट्स, जो जर्मन ऑफिसर थे उनके ग्रे कोट्स थे, जो ब्रिटिश वाले उनके खाकी कोट्स थे, वो दोनों जो बॉर्डर लाइन की जो मिडल एरिया था वहाँ पे मीटिंग कर रहे थे, और उनमें से मैं एक था। आई वॉज पार्ट ऑफ दिस एंड हम जो वॉर चल रहा था उसके बीच में हम कहीं ना कहीं शांति ढूंढ रहे थे। और जो कैप्टन जिम मैकफर्सन है वो अपनी वाइफ को कहता है कि डियरेस्ट कोनी, तुम सोच भी नहीं सकती मेरी फीलिंग्स उस टाइम क्या थी। मुझे जब मैंने जो फ्रिट्ज ऑफिसर है उनकी आंखों में देखा, जो कि मेरे पास आया, और उसने अपना हाथ आगे बढ़ाते हुए कहा कि मैं हैंस वॉल्फ हूँ, उसने अपना इंट्रोडक्शन दिया कि मैं हैंस वॉल्फ हूँ, और उसने मेरे हाथ मतलब हाथ मिलाया मेरे साथ, और मेरे जो हैंड है उसे बहुत ही वार्मली और होल्ड किया उसने, और उसने अपने बारे में बताया कि मैं डिसेलडॉर्फ का रहने वाला हूँ, और मैं एक सेलो जो है एक म्यूजिकल इंस्ट्रूमेंट होता है बड़ा, वो मैं बजाता हूँ ऑर्केस्ट्रा के अंदर, और उसने मुझे हैप्पी क्रिसमस विश किया। सो इसके क्वेश्चंस है, क्वेश्चन नंबर वन का ए पार्ट, व्हाट डू यू अंडरस्टैंड बाय द टर्म नो मेंस लैंड, एंड द आंसर इज नो मेंस लैंड मींस द रीजन बिटवीन टू एनिमी आर्मीज, एंड बी पार्ट इज हु वर द बिगिनर्स ऑफ क्रिसमस सेलिब्रेशंस एट द वॉर जोन, एंड आंसर इज जर्मन सोल्जर्स वर द बिगिनर्स ऑफ क्रिसमस सेलिब्रेशन एट द वॉर जोन। क्वेश्चन नंबर टू का ए पार्ट है, हु वॉज हैंस वॉल्फ, वेयर वॉज ही फ्रॉम, एंड द आंसर इज हैंस वॉल्फ वॉज अ जर्मन आर्मी ऑफिसर, ही वॉज फ्रॉम डसलडॉर्फ। क्वेश्चन नंबर टू का बी पार्ट है, फाइंड द अपोजिट वर्ड्स ऑफ द फॉलोइंग फ्रॉम द पैसेज, एंड फर्स्ट इज लास्ट एंड सेकेंड इज कोल्डली, सो आंसर इज फर्स्ट एंड वार्मली। सो स्टूडेंट्स, इसके आगे का जो पार्ट है वो आपको नेक्स्ट वीडियो के अंदर अवेलेबल होगा। अप टू दैट आप यहाँ तक
पढ़ो, समझो, कोई क्वेरीज है तो अपने टीचर से कांटेक्ट करो, और नेक्स्ट पार्ट के लिए प्लीज सब्सक्राइब दैट चैनल. ओके, स्टे ट्यून्ड विद सेकेंड पार्ट. थैंक यू.